In our previous episode, we have seen how contaminants like diethylene glycol can turn cough syrup into a poisonous medicine. Starting from countries like Uzbekistan to Gambia to Cameroon to our own country in Madhya Pradesh in 2025, all these medicine and these cough syrups were manufactured by these companies supposedly had licenses. Now the question comes, who exactly gives license to such companies and who are responsible for regulating such pharma companies and where exactly does the system break down? Let's find out. सही सवाल पूछा। इंडिया में फार्मा कंपनीज दो लेवल पे रेगुलेट होते हैं, सेंटर और स्टेट। सेंटर में CDSCO यानी सेंटर फॉर ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल एंड ऑर्गेनाइजेशन, जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के अंडर आता है, जिसका हेड DCGI यानी ड्रग्स कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया हेड करता है। क्या CDSO ही सब कुछ चेक करता है क्या पूरे देश में? यही सबसे बड़ी गलतफहमी है। CDSO नए ड्रग्स को अप्रूव करता है, इंपोर्ट्स देखता है और स्टैंडर्ड सेट करता है, लेकिन ग्राउंड लेवल पे फैक्ट्रीज को इंस्पेक्शन करना, उनको लाइसेंस देना, ये स्टेट्स के हाथ में होता है। इसे डुअल स्ट्रक्चर भी कहते हैं, दो तरफा सिस्टम। मतलब सेंटर कुछ और करता है और स्टेट कुछ और, बीच में गैप रह जाता है क्या? बिल्कुल सही। जैसे श्रीसेन फार्मा कंपनी, तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट का काम था कि वो फैक्ट्री को ढंग से चेक करें। साल दर साल वो 300 से ज़्यादा वायलेशंस पार करते रहे और फैक्ट्री को चलाते रहे। किसी को खबर तक ना थी जब तक बच्चे मरना ना शुरू हो चुके। पूरा लीगल फ्रेमवर्क ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 और ड्रग रूल्स 1945 से मिलते हैं। यहाँ पे एक शेड्यूल है, शेड्यूल एम, जो गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस के स्टैंडर्ड्स को डिफाइन करता है। 2023 में गैम्बिया और उज़्बेकिस्तान के डेथ्स के बाद शेड्यूल एम को रिवाइज किया गया और सेफ्टी रूल्स और ज़्यादा टाइट किए गए। और मैंने सुना है कि कॉफ सिरप अभी शेड्यूल के एग्जम्पशन से हटा दिए गए हैं। 2026 को गवर्नमेंट ने ड्रग रूल्स में फिफ्थ अमेंडमेंट किया, जहाँ पे सिरप को शेड्यूल के से निकाल दिया गया था। इसका मतलब ये है कि बिना प्रिस्क्रिप्शन आप कफ सिरप परचेज नहीं कर सकते। अब बेनेड्रिल, टेस्क्यूडीएक्स, ब्रोजेडेक्स और कॉफसिल्स, ये सारे सिरप अभी ओवर द काउंटर हमें नहीं मिलेंगे। ये रूल्स में चेंज 2025 के कोल्ड ड्रिफ्ट कॉफ सिरप इंसिडेंट के बाद ही हुआ था। लेकिन वो रेमन लैब्स का क्या हुआ? उन्होंने तो पैकेट पे कुछ इंग्लिश नाम लिखा था ना? उन्होंने लिखा था फ्रैकन इंटरनेशनल इंग्लैंड। ये एक्चुअली फेक है। ऐसा कोई ब्रिटिश कंपनी एग्जिस्ट ही नहीं करता। ये जानबूझकर ऐसा झूठा नाम लिखा गया था ताकि ये नाम थोड़ा भरोसेमंद लगे जब बाहर एक्सपोर्ट करते हैं तब। मतलब फेक नेम से उन्होंने सेल किया। हाँ, आज तक CDSO का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, लेकिन फाइनल सजा या एक्शन अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है। ये तो सिर्फ एक कंपनी की कहानी निकली। पूरे देश में ऐसे शायद कितने कंपनीज होंगे? यही तो असली डर है। सबसे बड़ी वजह है ड्रग इंस्पेक्टर्स की कमी। पूरे इंडिया में करीबन 60% ड्रग इंस्पेक्टर्स की कमी है। हमारे पास 504 ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं और जिला है 750। इसका मतलब हर ड्रग इंस्पेक्टर करीब 1.5 जिला को मॉनिटर कर रहा है। और तो और लास्ट ईयर 44 रिक्रूटमेंट हुए हैं, लेकिन वैकेंसीज थे 200 से भी ऊपर। तो एक इंसान इतने सारे फैक्ट्रीज को कैसे देख सकता है? नहीं कर सकते हैं। एक इंस्पेक्टर इतना सारा इंस्पेक्शन नहीं कर सकता। एक सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक तमिलनाडु स्टेट में 2016 से 2021 तक सिर्फ 2/3 इंस्पेक्शंस, जरूरी इंस्पेक्शंस पूरा कर पाए हैं और उनमें से सिर्फ
आधा ही सैंपल्स टेस्ट कर पाए हैं। और टेस्टिंग लैब्स का क्या सीन है? वहाँ पर भी यही हाल है। उत्तराखंड की एक लैब में कैपेसिटी है एक साल में 750 सैंपल्स को टेस्ट करना, लेकिन 4 साल में सिर्फ 226 सैंपल्स को टेस्ट कर पाए हैं। इसका मतलब लैब है, मशीन है, लेकिन उसको इस्तेमाल नहीं हो पाया। इसका मतलब सिर्फ लोग ही कम नहीं, सिस्टम भी सोया हुआ है। बिल्कुल सही कहा। रॉ मटेरियल्स को चेक करने का कोई मजबूत तरीका ही नहीं है, और डीईजी जैसे सॉल्वेंट अंदर आ जाता है और पता तब चलता है जब बच्चे अस्पताल पहुंचते हैं। का इलाज क्या है? क्या करना चाहिए? एक्सपर्ट्स और सिविक सोसाइटी के कुछ मेंबर्स बार बार सरकार को ये एडवाइस दे रही है कि इंस्पेक्शन को बढ़ाया जाए, और जो भी ड्रग इंस्पेक्टर्स का वैकेंसीज हैं उनको तुरंत फिल किया जाए। दूसरा सजेशन कि सेंटर और स्टेट के बीच में कोऑर्डिनेशन मजबूत किया जाए, ताकि फैक्ट्रीज और लैब्स दोनों के गैप के बीच में एस्केप ना हो जाए। तीसरा सजेशन, मार्केट में जो भी ड्रग्स आएगा वो ड्रग्स आने से पहले सारे रॉ मटेरियल्स की बैच टेस्टिंग किया जाए, ताकि बिना टेस्टिंग किए कोई ड्रग्स मार्केट में आना नहीं चाहिए। फोर्थ सजेशन, जो भी ये बैच वाइज टेस्टिंग का रिपोर्ट और रिजल्ट रहेगा, सब कुछ एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए पब्लिक किया जाए, ताकि लोगों को ड्रग कंपनीज और मैन्युफैक्चरर्स के ऊपर भरोसा भी रहे, और एक तरीके से मजबूत रिश्ता भी रहेगा ड्रग कंपनीज और लोगों के बीच में। अगर कोई बैच खराब निकले तो उसे ढूंढेंगे कैसे? कहता है हमारा फिफ्थ सजेशन, ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम। हर कोड के अंदर, हर बैच की दवाई पे एक कोड होना चाहिए, और उस कोड से हमें ट्रैक कर सकें कि कौन सा बैच की दवाई कौन सा स्टेट और कौन से डिस्ट्रिक्ट पे पहुंचा है, ताकि जब बाद में इन्वेस्टिगेशन होने पर पता चले कि ये बैच की वजह से कोई साइड इफेक्ट होगा या फिर कोई ऑर्गन के पे डैमेज होगा, तो तुरंत ही हम उस बैच को रिकॉल कर सकें। तो अगर ये सब हो गए तो दूसरे श्रीसेन या रेमन लैब्स जैसा केस तो नहीं होगा ना? गारंटी तो कोई नहीं दे सकता, लेकिन सवाल यह है कि क्या सरकार और सिस्टम ट्रेजरी होने के बाद ही कुछ हरकत में आएगा, या फिर प्रिकॉशंस पे भी कुछ काम करेगा? Comment and let me know if you feel any reforms are necessary in our pharma sector. Thank you. See you in the next video.